हेलो भाई, सारे बैठे हुए हैं कुत्ते एंड कमीने एंड बदमाश कंपनी और ये जा रहे हैं बाकी नैनीताल। आप इस कार से देख रहे हैं नैनीताल के लिए ट्रिप हुई है, ग्वालियर टू नैनीताल। अभी हमने स्टे किया था मुरैना में, अगला स्टे आगरा स्टॉपेज होगा। हम बहुत सुंदर ऊंचाई पे आ गए हैं। यहाँ पर एक लैंड स्लाइड हुई आप देख रहे हैं और लैंड स्लाइड से काटते हुए हम ऊपर जा रहे हैं। भाई अभी भी सो के आए हैं यार, अलग ही फीलिंग आ रही कसम से यार। पता है ऐसा लग रहा है बिल्कुल वे आज जन्नत में आ गए कसम से यार। मैं अभी पता है अभी सो के जगह हूँ, मेरी टी शर्ट क्या है सुबह धुआने डेली थोड़ी और मैं टॉवल डाल के आ जाऊँ। पता है इतनी ठंडी हवा चल रही है कसम से यार। देखो ना, आप देखो व्यू, देखो आप ही कुछ वीडियो में आप ऐसा फील करोगे ना कि हाँ आज भाई क्या बात है। देखो ना इधर से देखो, नीचे देखो टूरिस्ट खड़े हुए ना, देख रहा ना, देखो मैं आपको देख सकता हूँ टूरिस्ट। पता है ना इतना इतना मजा आ रहा है कसम से यार, इतना मजा आया कहीं भी नहीं आया कसम से यार। देख आप देख रहे हो ना कितना व्यू, देखो आप ना, सामने बादल हैं, ठंडी ठंडी हवा चल रही है, सामने लेक का व्यू है ना, ऊपर रिसोर्ट्स बने हुए हैं। ओ भाई सामने मॉल रोड है, ओ भाई गजब यार, मजा आ कसम से यार। मैं तो अभी सो के जगा हुआ हूँ और सो के जग के चाय आ गई है, चाय के लिए बुलावा आ गया है और मैं चाय पीऊँगा और चाय पीने के बाद मैं सीधा वॉशरूम जाऊँगा और वॉशरूम पता है वॉशरूम जाके फ्रेश होके कम्प्लीटली ओह चाय आ गई कसम से यार। क्या यार गरम ही पता है इस माहौल में मजा आ कसम से यार। हेलो भाइयों, अपन चल पड़े हैं होटल से सीधे लेक होते हुए और हमने गाड़ी की है 1200 रुपये में और हमको ये 12 व्यू पॉइंट दिखाएंगे। ये आपको दिख रहा है मैं रास्ता है, हाई कोर्ट है, नैनीताल हाई कोर्ट से सामने दिख रहा है, सामने नैनीताल हाई कोर्ट है जो उत्तराखंड हाई कोर्ट है ना। और ये सामने पहाड़िया है, ये दिख रहा है होटल देख रहा ना, ये होटल और मैं कह रहा हूँ भैया आप सामने से देखो, ओ भाई साहब मज़ा आ रहा है, ग्रेट यार। आप इस प्रकार से देख सकते हैं ना, देखो इस प्रकार से आप देख रहे हैं ना व्यू, क्या ग्रेट व्यू है। अपन चल रहे हैं 12 पॉइंट देखने चल रहे हैं, 12 पॉइंट और ये रास्ता बहुत ही कंजेस्टेड है, आपको कंफर्ट फील होगा। लेकिन आप यहाँ की गाड़ी करेंगे तो आपको बेटर रहेगा, लेकिन आप खुद की गाड़ी करेंगे तो ड्राइवर को क्या पता नहीं रहता यहाँ की लोकेशंस के बारे में। तो इसलिए मैं आप लोगों से कहूँगा यहाँ की गाड़ी बेटर है और मैं इनका नंबर दे दूँगा भाई साहब का इस लिस्ट में, तो आप उनसे संपर्क कर सकते हैं है ना। अब भाई बस स्टैंड पर आ चुके हैं और आप देख रहे हो ना किस प्रकार का भी बस स्टैंड है और सामने देखो कितना पहाड़ियों पर बादल से छाए हुए हैं ना, ये बादल छाए हुए हैं, ये पार्किंग एरिया आ गया। ओके भाई, हेलो भाई अपन आ चुके हैं
बहुत ऊंचाई पे आ चुके हैं और यहाँ से आप देख रहे हैं, यहाँ से लेक नैनीताल लेक दिख रही है सामने। और यहाँ से नैनीताल लेक जो मैंगो शेप में दिख रही है, आपको दिख रहे हैं जो मैंगो शेप में दिखती है नैनीताल लेक दिखती है। और यहाँ से अपन देख रहे हैं नीचे स्टेडियम है, उस स्टेडियम के यहाँ से अपन इस पॉइंट तक आप पहुँचे हैं। ठीक है, अब मैं आप लोगों को आगे चलूँगा, आगे बताऊँगा कुछ लेक हैं, कुछ वाटरफॉल्स हैं, उनके बारे में बताऊँगा। मतलब यहाँ का अलग ही फीलिंग्स आ रही है। देखना, देखो यहाँ पर बहुत सभा है, बहुत क्या है, पहाड़ियाँ हैं, मतलब पहाड़ियों के अंदर मतलब बादल के ऊपर अलग ही सी फीलिंग आ रही है। मज़ा आ रहा है कसम से यार, है ना। आप देख सकते हैं इस प्रकार से मैं बता रहा हूँ आपको। ये सामने लेक है, ये लेक क्या है, यहाँ पर मैंगो शेप में दिखती है, पॉइंट है ना, मैंगो शेप का लेक है, पॉइंट है नैनीताल लेक, है ना। सामने रोड है, सामने रोड रहने के बाद देखो तो मतलब अलग ही भी बनना है। एक रोड एक ऐसे घूम घूम के, है ना, सामने पहाड़ियाँ हैं, सामने बद्दल हैं, भाई अलग ही फीलिंग आ रही है कसम से यार। मैं तो भाई 3-4 दिन स्टे करने का मन कर रखा है मैंने तो कसम से यार। सामने पहाड़ है, मतलब इतना अच्छा लोकेशन मेरे को नहीं दिखी है उत्तराखंड में। लेकिन तो नैनीताल ही तो बेस्ट प्लेस है ना, बहुत अच्छी जगह है यार कसम से यार। ये भाई मेरा साथी है, साथ में आया है भाई हमने, ठीक है, मतलब अलग ही फीलिंग आ रही है भाई कसम से। अरे नीचे धुंध टाइप का ना, और बुग्याल हैं, बड़े बड़े बुग्याल हैं, बहुत यार ग्रेट कसम से यार। कैसा लग रहा है आपको भाई यार, क्या आपके भाई ये तो लग रहा है जन्नत में आ गए कसम से यार। मतलब अलग ही फीलिंग है ना, अलग ही टाइप की कसम से यार, अलग ही फीलिंग है ना कसम से। ऐसी फीलिंग देगी कहीं मतलब 3-4 दिन स्टे करने का मन है यार भाई कसम से यार। मतलब बहुत मजा आ गया। हेलो भाई, हम आ चुके हैं यहाँ पर, आपको दिखा रहे हैं सावधान पहाड़ी से बोल्डर मलबा गिरने का भय। यहाँ से आपको थोड़ा व्यू दिखाना चाह रहे हैं, कृपया आप देख सकते हैं। मतलब कितना अच्छा व्यू है, सामने दिख रहे हैं, सामने कोटेज टाइप का बने हुए हैं ना, सामने बुग्याल दिख रहे हैं, बड़े बड़े बुग्याल, मतलब बुग्याल दिख रहे हैं सामने। ये सामने रोड दिख रही है ना, ये सामने रोड है, कोई घुमावदार रोड है, मतलब पहाड़ियों के अंदर काट के और आई अलग फीलिंग है यार कसम से यार। यहाँ से मतलब व्यू इतना अच्छा लग रहा है कि यार कसम से यार बहुत अच्छा। आप इस प्रकार देख रखते हैं, आप कुछ लोग गाड़ी भी कर रहे हैं। एक पहाड़ है, मतलब पहाड़ है, यहाँ से पहाड़ से मतलब जी हाँ। इस गाड़ी से हम थोड़ा स्टे किया, होटल से स्टे किया था, होटल से गाड़ी ली है और फिर मैं यहाँ पे आऊँ भाई। नंबर 1 जगह। हेलो भाई, मैं यहाँ पर लवर्स पॉइंट पे आ चुका हूँ। लवर्स पॉइंट पे आप देख रहे हैं, यहाँ पर कपल्स आते हैं, कपल्स आप एक दूसरे से मतलब हक कर सकते हैं, मतलब बैठ सकते हैं, थोड़ा लिफ्ट कर सकते हैं, मतलब ना लिपिंग कर सकते हैं। पर्वताल लेक है नीचे, है ना, ऊपर अपनी गाड़ी खड़ी हुई है, देख रहे हैं। इस प्रकार मैं ऊपर था, ऊपर से उतारा था आपको, ऊपर गाड़ी खड़ी हुई है वहाँ पर छत पर, यहाँ पर रिवर्स कॉलोनी, मतलब अलग ही व्यू बन रहा है। देखो ना कितना बढ़िया पहाड़ी है ना, सामने बदल, मतलब आँखों को मतलब अलग ही फीलिंग आ जाती है आँखों भाई। यहाँ पर जो लोग है ना उनका तो वही मज़ेदार है भाई। लेकिन ठीक है, अपन भी थोड़ा 3-4 दिन मौज मस्ती कर लेते हैं। ओके, थैंक यू भाई। ओके, लवर्स पॉइंट का नीचे मैं जा रहा हूँ, लवर्स पॉइंट की ओर। थोड़ा रास्ता बड़ा खतरनाक है ना, ट्रैकिंग करते हुए आना है, रास्ता बड़ा खतरनाक है, धीरे धीरे चलना है ना। सामने पर्वताल लेक दिख रही है भाई। लवर्स पॉइंट तो है लेकिन अब फीलिंग अलग ही है ना। लवर्स पॉइंट तो जानते हैं, लवर्स यहाँ पर एक दूसरे से लोग मिलेंगे कौन भाई, लड़का लड़की। सही बात है यार, ग्रेट फीलिंग आएगी यार जब कपल, अपन तो ही नहीं सिंगल है यार, लेकिन जब साथ में आते हैं कपल अलग ही फीलिंग आती है। लवर्स मनाए इसलिए क्या भाई, सही बोला है, लवर्स पॉइंट सही बोला है ना लोग। सामने अलग ही ना भाई, सही है। कौन सा वाला लवर पॉइंट, कौन सा
भाई जी लवर है सोसाइटी मतलब साथ नहीं होते हैं, सही है बोला यार। कहने का माना मतलब ये तुमने ये काम लव किया सोसाइटी करना पड़ेगा भाई यार। तो वही यार देख रहे हो ना, मतलब एक दूसरे से मिलेंगे यहाँ भी और मरेंगे यहाँ भी। मतलब भाई देख रहे हो सुसाइड पॉइंट और लवर पॉइंट। अरे भाई यार मतलब वो सामने विलेज दिख रहा है, सामने खुरपताल लेक दिख रही है ना, सामने थोड़ा गांव दिख रहा है नीचे, और बुग्याल दिख रहे हैं। देख रहे हैं भीमताल पार आ चुके हैं। और सारा बोटिंग बंद हो चुकी है बीच में आइलैंड बना हुआ देख रहे हैं, बीच में आइलैंड वाटरफॉल की ओर जा रहे हैं और इस मात्र एंट्री फीस देते हैं, वाटरफॉल की ओर जा रहे हैं। और इस वाटरफॉल के रास्ते में देखते हैं क्या क्या मिलता है। एंट्री फीस भाई, एंट्री फीस करा लो कमल दी, एंट्री फीस कर लो। फाइनली एंट्री फीस लेने वाले हम। एंट्री फीस लेने के बाद थोड़ा एंट्री कर जाएंगे यहाँ पर अंदर वाटरफॉल के अंदर। मतलब वाटरफॉल मतलब अच्छा अंदर का व्यू उसका ना, अंदर का व्यू अच्छा है ना। इधर से अपन आए हैं, फाइनली ले लिए टिकट हमने और हम निकल रहे हैं वाटरफॉल की ओर। वाटरफॉल हमारे दोनों भाई पहुंच चुके हैं फोटो के साथ भी लेने के लिए। भाई मतलब देख रहा हो कि मतलब वहाँ देख के क्या अलग ही फीलिंग आई, कैसी फीलिंग आ रही है यार। अरे यार देख रहा हूँ मजा आ रहा है कसम से यार। भाई देखो खड़े हो, देखो वाटरफॉल के अरे यार मजा आ रहा है कसम से यार, कुछ नहीं कहो यार आराम से। मतलब कह सकते हैं वाटरफॉल है अच्छा, मजा आ गया। आप देख सकते हैं इसमें माउंटेन बना हुआ है, माउंटेन जहाँ पे आप सेल्फी पॉइंट है। यहाँ पर जब भीमताल की ओर जाते हैं, नैनीताल से व्यू बना हुआ है। नीचे हल्द्वानी वाला हाईवे है, आप से देख रहे हैं रोड है। मतलब अलग ही व्यू है, नीचे से अलग ही व्यू आ रहा है, मजा आ रहा है भाई कसम से। बहुत सारे पॉइंट हैं यहाँ, सेल्फी पॉइंट है, व्यू पॉइंट है, मतलब अलग ही फीलिंग है। टका सकते हैं बोलो भाई वो करना है। हाँ बोलो। जा रहे हैं अपने वापसी, आनंद आया बहुत। कैसा लगा? बहुत एंजॉय किया कसम से आप बहुत अच्छा, मतलब पहाड़ों के बीच में बढ़िया मकान। अरे यार आनंद आ गया, सामने लेक का व्यू कसम से यार मजा।